हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं पिजन्स का शांत और नेचुरल जीवन। इनकी हल्की चाल, शांत बैठना और सुकून भरा माहौल आपके मन को शांति देने के लिए है। इस वीडियो को देखते हुए गहरी सांस लीजिए, अपनी टेंशन को धीरे धीरे छोड़ दीजिए। कबूतरों की ये नेचुरल दुनिया आपको इनर पीस का एहसास दिलाएगी। आप इसे पढ़ाई, मेडिटेशन या सोने से पहले भी सुन सकते हैं। अगर आपको नेचर और बर्ड्स पसंद है तो चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब बस रिलैक्स कीजिए और पीसफुल मोमेंट का आनंद लीजिए। और वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा।